ये घटना आशाराम बापू के द्वारा कराई हुई नहीं है, क्योंकि कोई भी संत कितना भी बुरा व्यवहार करे, लेकिन किसी की हत्या की साजिश भारत का संत नहीं कर सकता है, नहीं कर सकता है। ये मेरी अंतरात्मा बोलती है। सारा संत समाज इस बात को लेकर चकित है कि एक व्यक्ति जिसकी फॉलोइंग लाखों है, एक व्यक्ति जो उम्र के इस पड़ाव पर है, एक व्यक्ति जिसने सन्यास का जीवन, आध्यात्म का पथ एक सन्यास का जीवन, वो अलग बात है कि वो ग्रस्त संत हो, विरक्त हो, वो अलग बात है, वो अलग शाखाएं हैं, लेकिन जो परमात्मा का गुणगान करता है वो इतना निष्ठुर नहीं हो सकता है कि किसी ने अगर हमको गाली दे दी या किसी ने हमारे खिलाफ थोड़ा सा षड्यंत्र किया, हम लोग तो विक्टिम हैं, हम लोग अपनी जान देते हैं, हम लोग कुर्बानी देने में विश्वास करते हैं, हम लोग अपनी जवानी कुर्बान करते हैं, हम लोग अपनी जिंदगी कुर्बान करते हैं, वो धर्म के पथ पे चलते हैं, राधे राधे करते हैं, भज गोविंदम मूढ़ मते का नारा देते हैं। हम लोग ऐसे नहीं है कि हम अपने स्वार्थ के लिए किसी की हत्या करा देंगे। कोई भी संत, और जो संत ऐसा करता है वो संत है ही नहीं। तो मैं समझता हूं कि जो आशाराम बापू का 30-40 साल का, 50 साल का जो भी उनका आध्यात्मिक जीवन है, तो इस मोड़ पर आकर के मुझे यकीन नहीं होता कि ये उनके द्वारा कराया गया होगा। लेकिन आए दिन देखा जाए तो संतों के ऊपर कुछ ना कुछ आरोप लगते ही चले जा रहे हैं। एक बड़ा सवाल यहाँ पर यही उठ रहा है बार बार कि आखिरकार फिर संतों को ही टारगेट क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे क्या मंशा हो सकती है? देखिए, मंशा क्या है, जीसस को सूली लगाई गई, उन्होंने कहा था कि प्रेम ही ईश्वर है। मीरा को वैश्या कहा गया, उसने कहा था मैं कृष्ण से प्रेम करती हूं। सुकरात को जहर दिया गया, स्वामी दयानंद को जहर दिया गया। संतों के खिलाफ अत्याचार इसलिए होता है कि संत जो गली सड़ी व्यवस्थाएं हैं, जो असत्य अधर्म की बात है, उसके खिलाफ बात करते हैं सत्य के पक्ष में, और जो सत्य के पक्ष में रहता है उसके खिलाफ षड्यंत्र होते हैं, उसके खिलाफ षड्यंत्र होते रहेंगे। लेकिन आज सबसे बड़ा एक सवाल है, जिस प्रकार वहां की पुलिस ने जो तांडव किया है संत आशाराम बापू के आश्रम में जाकर के, और निर्दोष लोगों को मारा है, पीटा है, इन सब पुलिस अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। और मैं तो कह रहा हूं कि इसकी निष्पक्ष जांच होने के लिए गुजरात सरकार और गुजरात की पुलिस, देखिएगा ये टेलीविजन पे हमें दिखाई दे रहा है कि किस तरह निर्दोष साधक भक्त लोगों को अपमानित किया जा रहा। ये अत्याचार नहीं है। आशाराम बापू कहां भागे जा रहे हैं? अगर कोई सबूत मिलता है, अगर कोई ऐसा सबूत मिलता है, उसके बयान के मुताबिक भी आशाराम बापू पे साजिश रचने का आरोप है 120 का, तो जो जिन्होंने गोली मारी पहले पुलिस उन्हें तो अरेस्ट करे। अगर वो कहते हैं कि हमसे गोली फलाने मरवाई, तब ये बात पक्की होगी। ऐसे कहने से क्या कि जिसके नाम के जी मुझे उसके इशारे पे गोली मार, कोई भी किसी का आरोप लगा सकता है? मैं कह रहा हूं कल कोई घटना होती है और वो वहां के मुख्यमंत्री पर आरोप लगा दे। गोधरा की घटना हुई, उसमें कहा गया कि सैकड़ों लोग, हजारों लोगों का जो कत्ल है, गुजरात के जो दंगे हुए उनमें नरेंद्र मोदी का हाथ है, तो नरेंद्र मोदी के तो किसी ने खींच करके उनको सीएम हाउस से नहीं निकाला। जी। प्रश्न ये पैदा होता है कि एक आदमी जिसकी लाखों फॉलोइंग है जी, उसे हमसे ज्यादा अपनी प्रतिष्ठा का ध्यान होगा, तो वो षड्यंत्र कैसे कर सकता है? मुझे नहीं लगता। तो जांच का विषय है। अभी जब तक जांच नहीं पूरी होती है तब तक ये कहना कि इस घटना में उसका हाथ है, ये दिस इज टू अर्ली। अगर वो अपराधी पकड़े जाएं, वो अपराधी पकड़ने जाने के बाद में वो कहते हैं, तब कोई बात सोची जाएगी और उसका फैसला अदालत करेगी कि दोषी कौन है। लेकिन जो वहां की पुलिस कर रही है, जो वहां की सरकार कर रही है, उससे तो पूरे देश में ये मैसेज जा रहा है ना कि संत आसाराम बापू हत्यारे हैं। और मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि अगर 1 महीना बाद, 2 महीना बाद, 3 महीना बाद जांच एजेंसियां ये सिद्ध कर देती हैं, जैसे आरुषि मर्डर केस हुआ जी, है, पूरी दुनिया में पहले 10 दिन और 15 दिन पूरी पुलिस ने ये सिद्ध कर दिया कि आरुषि के माता पिता ही उसमें इन्वॉल्व हैं, तो उन माता पिताओं को तो डूब मरने लायक जगह नहीं बची। आज माँ बाप के रिश्ते कलंकित हो गए और अंत में सीबीआई ने उन्हें क्लीन चिट दे दी। तो क्या जो बदनामी, जो दर्द, जो घुटन उसके माँ बाप ने सही है वो लौटा के दे देगी पुलिस? ऐसे ही संत आसाराम बापू का जो चरित्र हनन हो रहा है, तो उसको पुलिस लौटा देगी क्या? अगर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और तमाम सबूत संत आसाराम बापू के खिलाफ नहीं मिले तो क्या होगा? उसका जवाब दीजिएगा। कौन पुलिस अधिकारी है जो अपने पद से इस्तीफा देगा? क्या मुख्यमंत्री या गृह मंत्री वहां के इस्तीफा देंगे? क्या पुलिस डीजीपी इस्तीफा देगा? आरोप लगाना बड़ा आसान है। मुझे नहीं लगता कि कोई व्यक्ति इतना निष्ठुर हो सकता है जो संत जीवन में है कि किसी की हत्या कराने की साजिश रच सकता है। एक व्यक्ति है जिसको गोली लगती है, पीड़ा में है वो, और उसके बावजूद भी उसकी तरफ से बयान आता है कि संत आसाराम जी बापू की तरफ से उसे मरवाने की कोशिश की गई। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? तो फिर ये साजिश कैसे हो सकती है? ऐसे बहुत से उदाहरण है। बंबई पे आतंकवादी हमला हुआ जी, उसमें
पूरी दुनिया ने देखा टेलीविजन पे आतंकवादी गोली चला रहे हैं, लोग मर रहे हैं। उसमें एक व्यक्ति जिंदा पकड़ा गया जी। जो जिंदा पकड़ा गया वो पाकिस्तान का आतंकवादी था, है। इसके सब सबूत भारत के पास थे, हैं, बंबई की पुलिस के पास थे। लेकिन उन सबूतों की भी जांच के लिए आज साल भर बीत गया जी। तो जब ऐसे दुर्दांत आतंकवादी को भी भारत में न्यायिक प्रक्रिया, उसको भी वकील मुहैया कराया गया, तो एक संत के ऊपर अगर केवल आरोप लगा दिया किसी ने और उसको मान लिया जाए कि वो दोषी है। मैं दोबारा कहना चाह रहा हूं, देश ने देखा एक आतंकवादी को गोली चलाते हुए जी। वो पकड़ा गया, उसने कहा मैं पाकिस्तान का हूं, उसने कहा चिल्ला के मैं पाकिस्तान का हूं, लेकिन फिर भी भारत की सरकार से कितनी चिट्ठी लिखी गई, रोज टेलीविजन चैनलों पर आज गृह मंत्री ने यह कहा, संसद में यह कहा, विदेश मंत्री ने यह कहा, प्रधानमंत्री ने यह कहा, यानी कि वो कह रहा मैं पाकिस्तान का हूं, फिर भी पाकिस्तान का आतंकवादी है। इसे मानने को क्या देश का दुर्भाग्य है। एक तरफ एक आतंकवादी कह रहा कि मैं पाकिस्तान का हूं, मैं ट्रेनिंग यहां से लेकर आया हूं, और फिर भी इस्लामाबाद से पूछा जा रहा है, कराची से पूछा जा रहा है कि ये पाकिस्तान का है या नहीं है। एक तरफ तो ये हमारा दृष्टिकोण है जी। और दूसरी तरफ यह दृष्टिकोण है कि एक व्यक्ति ने कहा कि मेरे गोली लगी है। मैं कब कह रहा हूं कि उसके गोली नहीं लगी, वो किसी ने गोली मारी होगी, लेकिन जिसने गोली मारी है, किसने मरवाई है, ये वो व्यक्ति नहीं जानता है। ये बहुत बड़ा साजिश मैं इसलिए कह रहा हूं कि कभी कभी क्या होता है कि जिस व्यक्ति को गोली लगती है वो तो जिनसे उसकी थोड़ी मुखालफत चल रही होती है, थोड़ी दुश्मनी चल रही होती है, उसको मान लेता है कि उसी ने मरवाया होगा जी। आज दुनिया में मुझे ऐसा लगता है जिससे जिसकी दुश्मनी है वो नहीं मरवाता है। दुश्मनी का पता चल जाए तो जो तीसरे लोग हैं वो खेल खेल देते हैं। तो ऐसा हो सकता है, नंबर 1। नंबर 2, ऐसे कई प्रकरण सामने आए हैं कि जिन्होंने अपने ऊपर हमला करवा लिया, सुनिए, और नाम दूसरों का ले दिया। फिर पुलिस जांच में, दिल्ली में कई मामले ऐसे होते हैं कि खुद को अपराध घोषित कर दिया, पुलिस की जांच हुई, निष्पक्ष जांच हुई, पता चला कि वो खुद घर से गायब हो गया था, खुद अपने ऊपर हमला करवा लिया और पता चला कि दूसरों का नाम लिखवा दिया और दूसरों ने कुछ नहीं किया था। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर इस घटना में आशाराम बापू का कोई रोल है, ठीक है, तो उनको भी कानून की प्रक्रिया के तहत कानून के सामने आना होगा जी। और यदि उनके खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है, उनको फंसाए जाने के लिए इस व्यक्ति पे गोली चलाई गई है, तो इसकी जांच होनी चाहिए और जांच का जो तरीका है वो गलत है, उस पर हम विरोध प्रकट करते हैं। तमाम देश का संत समाज एक भौचक्का है, आश्चर्यचकित है कि क्या हो रहा है। अब तो मैं परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि वो शीघ्र स्वस्थ हो, और लेकिन पुलिस से और